डॉक्टर साहिबा हमारे पप्पा खसिया आप तो ठिकवाई दियो। मैं तुम्हारे पप्पा की क्या, इनके भी पप्पा की खांसी ठीक कर दूंगी। हाँ तनी अक्सर अक्सर निकाल दियो। यार किधर गए? ओए का करत यार ये आओ। ये कहां गए? इधर उधर क्यों उड़ रहे हो यार, बैठो ना सही से। यार पप्पा तू तो मार खवाई दे। बैठो। बैठाओ इनको सही से। अरे यार मैं इधर कहाँ गई, इधर आओ यार, आप मुझे इंजेक्शन लगाना है, इधर आओ। आओ पप्पा ये इंजेक्शन वाला लगवाई दियो। खांसी मत बैठो बैठो। हाँ बैठो। कहां गए? अरे यार आप इधर उधर क्यों उड़ रहे हो, आप तो परेशान करते हो। चलो इनको ऊपर लेके चलो, मैं ऊपर इंजेक्शन लगाऊंगी। चलो ऊपर जाना है आपको? हाँ ऊपर लेके चलो इनको। तो एक काम करिए पप्पा इनका हाथ पकड़ो। अरे यार अरे मैं इधर कहाँ से आ गई, लेटो आप यार, पागल हो क्या, लेटो। अरे यार पप्पा वो क्या कर रहा था? अरे पागल हो क्या, इंजेक्शन मुझे लगाना चाहिए आपको, आप लगाओ। लेटो लेटो। अरे इधर बैठो, मुझे इंजेक्शन लगाना। यार लेटो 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 लेटो। यह दिमाग का हुआ है। अरे ये क्या काज छोड़ो। पागल हो गए हो क्या आप? भाई जब मैम साहब लगा यार उतारो। अरे सारे तब कोई से मनो छिन रही करत है। क्या कर रहे हो आप, मुझे इंजेक्शन लगाना है। पप्पा हम ना जाएंगे तो अचानक से मेरा खून आई गई। यार मैं तो परेशान हो गई हूँ, अब तुम्हें डॉक्टर साहब ही बताएंगे। अरे यार पप्पा का परेशान करया उन्हें। हेलो डॉक्टर साहब। चल। अरे यार दूसरा डॉक्टर बाहर से बुलाया फिर भी तुम परेशान कर रहे हो यार, इलाज नहीं करवा रहे हो, इधर घूमो। हाँ डॉक्टर साहब, मैं बहुत देर लाओ से परेशान इंजेक्शन हो गई, आप ही देखिए। डॉक्टर साहब बहुत परेशान। अरे यार तुम चूतिया क्या करके छोड़ दिया उसको यार, इधर आओ तुम यार। जानबूझ के नहीं छोड़ा, गलती छूटा। सुंदर लागत हूँ। लगाओ लगाओ तुम ही लगाओ। यार तुम इधर आओ। इलाज नहीं करवाता, इधर आओ। अरे भाई डांस नहीं करना, इलाज करवाना है। खोल दो खोलो। अरे डॉक्टर साहब आराम से आराम से। अरे डॉक्टर साहब, अरे यार पूरा बवाल है, इधर आ जा भाई, इधर आ जा। लेटो। हटो वहां से। जा इलाज करा ले लौंडिया बाज। अरे कहाँ गया भाई? कहाँ गए? अरे ले गया भाई दूसरी वाली को यार। चलो डॉक्टर साहब यार पप्पा ही कहाँ लेके न खड़ा। यार तो यहाँ परेशान कर दिया यार। रुक नहीं छोड़ा था यार, एकदम से बहुत आएगा। चलो ऊपर चलो। बचाओ मुझे, उतारो, कहाँ ले जा रहे हो? अब चिल्लाओ ना, तू चली था नेपाल, तू नहीं चली था ना।